हेलो गाइस, देख रहे हैं इस वीडियो में। देखिए इस पेशेंट को भयानक सर्वाइकल है। देखिए इनको ट्रीटमेंट कैसे किया जा रहा है। जो फिर मिलते हैं अगला वीडियो में। देख आगे इसको देख लीजिए, फिर बोला जाएगा लास्ट में। देख रहे हैं ना कितना आंटी जी को पेन है। इस ट्रीटमेंट कैला के बाद बहुत रिलीफ होता है पेशेंट को। देख रहे हैं ना। बॉडी में कैसा भी पेन रहा है तो कमेंट में लिखिए, हम और सा वीडियो डालेंगे। आप उसको देखकर एक्सरसाइज कर सकते हैं, नहीं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला वीडियो देखने के लिए लाइक करें, कमेंट करें।